तो हम आ गए हैं कल्पिती आइलैंड। हे गाइस, वेलकम टू माय मिनी ट्रैवल व्लॉग। मैं हूँ नेहा। तो गाइड भैया हमें फर्स्ट स्पॉट पर लेकर आ गए हैं। ये कोई क्लीन सा बीच है और इसके ठीक बगल में है हमारा नेशनल एम्बलम का एक स्तूपा। यहाँ पर हमने कुछ फोटोग्राफ्स क्लिक की और निकल गए अपने अगले स्पॉट के लिए। नेक्स्ट स्पॉट थोड़ी सी दूरी पर था और यहाँ आपको पैदल ही जाना होता है। अगर आपके साथ बेबी या बेबी का स्ट्रोलर है तो स्ट्रोलर साथ में कैरी ना करें। रास्ते में काफ़ी झाड़ और कांटे भी हैं, इसलिए अपने पैर और सर को बहुत ध्यान से बचा कर चलें। और बस थोड़ी ही देर बाद हम लोग अपने स्पॉट के काफ़ी नज़दीक आ गए थे और ये हम आ गए अपने स्पॉट पे, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत बीच है। हम लोग यहाँ लगभग 3:30-4 बजे आए थे, इस वजह से यहाँ पर बहुत अच्छी डे लाइट भी थी। बीच पे काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड किया, रॉक्स के साथ फ़ोटोज़ क्लिक करवाए। बस इतने में हो गई वापस जाने की तैयारी। गाइज मेक श्योर आप यहाँ पर पानी ज़रूर कैरी करें। पूरे आइलैंड में यहाँ पर कोई भी शॉप नहीं मिलेगी। एंड देयर इज़ आवर बोट टू पिक अस अप। बाय।